तो दोस्तों जो अभी आप ये आवाज़ सुन रहे हो पीछे जो धुन बज रही है सुबह मॉर्निंग की, ये बेंजो बाजा की है। तो ये बेंजो बाजा की धुन आपको ज़रूर सुनने को मिलेगी। अगर आपके यहाँ शादी ब्याह है तो ज़रूर जो है बजाते हैं और बहुत अच्छा भी लगता है। सबसे बेस्ट डीजे है वो। अगर आप गांव में आए हो, कौन सी दातून कर रहे हो? नीम की? नीम की दातून आपको गांव में जो है अभी भी करने को मिलेगी। कितना भी बेशक आपके पास अच्छा से अच्छा टूथपेस्ट हो, लेकिन आपको अगर गांव में आप गांव से अगर रिलेट करते हैं तो आपको जो है दातून करने का मौका जो है वो आपको ज़रूर दिया जाएगा। है अनुज भाई ना, दातून करने का मौका ये अनुज भाई भी ले रखे हैं। तो एक भाई की शादी थी, भाई की बहन की, तो वहाँ पर हम लोग आए थे। यहाँ पर क्या खा रही है? इधर देखो, इधर देखो, कैमरे में देख के बोलो। क्या खा रही है? क्या खा रही है? मिठाई? मिठाई खा रही हो? मिठाई खा रही?